हेलो गाइस, ये I10 आई है और इंजन कास्टिंग के लिए गाइस। देखो गाइस कितनी गंदी गाड़ी है। और नेक्स्ट वाली वीडियो में देखते हैं गाइस कैसे चमक आती है। हेलो गाइस, ये I10 आई थी हमारे पास इंजन कास्टिंग के लिए गाइस। और अब जाके देखो चमकी है गाड़ी पूरी। बोनट पूरा काला पड़ा हुआ था, अब जाके पूरी क्लीन हो पाई है।